ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم إني أسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد آمين يا رب العالمين. آج ہم شروع کریں گے عمرۃ القضاء سے. آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے صلح حدیبیہ میں پڑھا تھا کہ 10 سالہ ایک معاہدہ طے پایا تھا کہ اور اس میں جو کلازز تھے اس میں ایک کلاز یہ بھی تھا کہ مسلمان اس سال واپس چلے جائیں گے اور پھر اگلے سال عمرے کے لیے آئیں گے اور 3 دن مکہ میں قیام کریں گے اور پھر واپس چلے جائیں گے. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے گئے, پھر فتح خیبر ہوئی اور خیبر سے واپسی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً 7 سے 8 ماہ مدینہ میں مقیم رہے اور پھر آپ ذوالقعدہ میں عمرۃ القضاء کے لیے روانہ ہوئے. اور یہ وہی مہینہ تھا جس میں پچھلے سال مشرکین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عمرہ کرنے سے روکا تھا, اس لیے اس کو عمرۃ القصاص کے نام سے بھی پکارا جاتا ہے کیونکہ یہ سن 6 ہجری میں حرمت والے مہینے ذوالقعدہ میں عمرہ روکا گیا اور پھر سن 7 ہجری میں ذوالقعدہ ہی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذوالحلیفہ سے احرام باندھا اور قربانی کے جانور اور ایک قول کے مطابق آتا ہے کہ تقریباً 60 اونٹ تھے جو آپ نے ساتھ لیے. اور بڑا ہی یہ بھی خوبصورت منظر ہوگا تلبیہ کہتے ہوئے مسلمانوں کا یہ قافلہ جب مرہ زہران کے قریب پہنچا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ایک جو گھڑ سوار دستہ ہے محمد بن مسلمہ کی قیادت میں اس کو آگے روانہ فرمایا اور مشرکین نے جب ان کو دیکھا تو بے حد ان کے اوپر روب پڑا اور انہوں نے سمجھا کہ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر حملہ آور ہوں گے اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 10 سالہ ایک معاہدہ ہے جنگ نہ کرنے کا وہ توڑ دیا ہے. تو انہوں نے بھیجا مکرز بن حفص کو اور یہ وہی ہے کہ جو صلح حدیبیہ کے دن بھی آیا تھا اور اس نے آ کے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے تو آپ کو کبھی عہد شکنی کرتے نہیں دیکھا تو آپ حرم میں اسلحے کے ساتھ داخل ہو رہے ہیں, تو آپ نے تو شرط مانی تھی کہ آپ صرف نیام میں ایک ایک تلوار لے کر آئیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہم مکہ میں معاہدے کے مطابق ہی داخل ہوں گے اور ہم نے اپنا دستہ جو ہے وہ ایک اور یأجوج کی جگہ بھیج دیا ہے. اور اس دستے کا جو ایک وجہ تھی وہ یہی تھی کہ کہیں قریش بدہدی نہ کریں یا ارد گرد کے کوئی جو قبائل ہیں وہ کوئی شرارت نہ کریں. تو ایک دستہ جو ہے وہ باہر کھڑا رہا, پہلے مسلمانوں نے ایک گروہ نے عمرہ کیا اور اس کے بعد پھر یہ لوگ آئے اور پھر انہوں نے بھی عمرہ کیا محمد بن مسلمہ اور ان کے ساتھیوں نے. اب قریش کا تو کوئی حال نہیں تھا اس وقت, بہت ہی یہ اپسیٹ تھے اور بہت غم غصہ کینہ حسد جو کہہ لیں ان کے اندر سے پھوٹ رہا تھا. تو یہ اب اس ذہنی کیفیت میں ہی نہیں تھے کہ یہ دیکھ سکتے کہ مسلمان یہاں پر عمرہ کر رہے ہیں. تو یہ ان میں سے جو میجورٹی ہے نا وہ تو مکہ سے باہر نکل گئے, جنگلوں میں پہاڑوں میں نکل گئے. اور خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بھی انہی میں تھے جو باہر نکل گئے تھے. اور کچھ عورتیں اور بچے راستوں میں اور گھروں کی چھتوں پر یہ منظر دیکھنے لگ گئے صحابہ کرام کا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مکہ میں داخل ہونے کا اور تلبیہ پڑھنے کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عمرہ کرنے کا. اور آپ اپنی اسی اونٹنی قصوہ پر سوار تھے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ کے سال بھی سواری کا شرف بخشا تھا. تو ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے مکہ
तो जो यहाँ के मुशरिकीन थे ना, इन्होंने ये एक बात उड़ाई मुसलमानों का मोरल डाउन करने के लिए, मजाक उड़ाने के लिए, कि इन लोगों को तो यसरब के बुखार ने कमजोर कर दिया है, बड़े बुरे हालात का सामना है इन्हें मदीना में। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को हुक्म दिया कि तवाफ के इब्तदाई जो 3 चक्कर हैं उनमें रमल करें, यानी तेज रफ्तारी के साथ, जरा जैसे परेड होती है ना, जैसे चुस्त होकर और तेजी से, कि ताकि वो देख लें कि हमें बुखार ने कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और हम कमजोर नहीं हैं। और फिर ये बेसाख्ता, ये मुशरिकीन जो है ना, ये देख रहे थे तो बेसाख्ता पुकार उठे कि इन लोगों के बारे में तुम ये कहते थे कि यसरब के बुखार ने इन्हें कमजोर किया है, हालांकि वो तो फलां फलां चीजों से भी ज्यादा मजबूत हैं। और पहले 3 चक्रों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमल का हुक्म दिया, और सॉरी, बाकी 4 में आपने रमल का हुक्म नहीं दिया। तमाम में इसलिए ना दिया कि ताकि मुसलमानों पर कोई दुश्वारी ना हो, उन पर शफकत करते हुए। इसी तरह से रुकने यमानी और हजरे अस्वद वाली जो दीवार है ना, उस तरफ भी रमल का हुक्म नहीं था, क्योंकि उधर से कोई सहाबा को देख ही नहीं रहा था। और फिर ये उमरा हो गया। इब्ने उमर रदीलानुमा की रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में ठीक हसबे मुआहिदा तशरीफ लाए, 3 दिन आपने क्याम फरमा लिया, तो मुशरिकीन ने कहा कि अब आप वापस तशरीफ ले जाएं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस तशरीफ ले गए। और इसी उमरतुल कदा के मौका पर जुल्कादा सन 7 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा मैमूना से निकाह किया था, मैमूना बिनते हारिस। और ये बहन थी जो अब्दुल्ला बिन अब्बास की जो बीवी थी, उम्मुल फ़ज़ल, उनकी बहन थी। और इसी तरह से ये एक सौतेली बहन थी सैयदा ज़ैनब बिनते खुज़ैमा की भी, और ये सौतेली बहन थी सैयदा अस्मा बिनते उमैस की भी। इनकी जो वालिदा है ना, उनके बारे में कहा जाता है कि जिंदगी में कोई, यानी हिस्ट्री में कोई ऐसी औरत के जिसके इतने बड़े बड़े आलीशान दामाद हों, और हर दामाद ही आलीशान हो, कि ऐसी कोई औरत नहीं देखी गई। 2 दफा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके दामाद थे, सैयदा ज़ैनब बिनते खुज़ैमा की वजह से और सैयदा मैमूना बिनते हारिस की वजह से। फिर उस औरत के दामाद बने सैयदा अस्मा बिनते उमैस की वजह से जाफर रदीला अनु, अबू बकर रदीला अनु और अली रदीला अनु। और इसी तरह से एक उसकी बेटी जो है वो वलीद बिन मुगीरा की बीवी थी, तो लिहाजा वलीद बिन मुगीरा भी उसका दामाद था, और एक फिर अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब भी उसके दामाद थे। तो लिहाजा बहुत उसके बारे में आता है कि ह्यूमन हिस्ट्री में कोई ऐसी औरत नहीं होगी। बहरहाल सईदा मैमूना रदीला अन्हा का नाम बर्रा था, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब्दील करके मैमूना रखा। और इनके पहले शौहर जो हैं वो वफात पा चुके थे। और अब इसमें थोड़ा इख्तलाफ है। एक रिवायत ये है कि इन्होंने अपनी बहन जो उम्मुल फजल थी, अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब की बीवी, उनसे कहा था कि मेरे लिए कोई शौहर ढूंढो और मैं शादी करना चाहती हूँ। तो उन्होंने अब्बास रदीलानों से जिक्र किया, और अब्बास रदीलानों ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जिक्र किया। एक और राय ये है रिवायत में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद जाफर रदीलानों की मारिफत इनको शादी का पैगाम भेजा था, और जब इनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम मिला तो उस वक्त ये ऊंट पर सवार थी, और इंतहाई खुशी के साथ इन्होंने उस पैगाम को कबूल किया, और उनकी जबान से बेख्तियार निकला, ये ऊंट और उसकी सवार अल्लाह और उसके रसूल के लिए हाजिर हैं। तो इस पर ये सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 50 नाजिल हुई थी, वम्रअतम मुमिनतन इम वहबत नफसहा लिन्नबी, कि वो मोमिन औरत जो अपने आप को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हिबा कर दे, इन अरादन नबी यू अन यस्तन कि हहा खालिसतन लका मिन दूनिल मुमिनीन, अगर नबी चाहें तो उनसे निकाह कर लें, और ये इजाजत मोमिनों के अलावा खास आपके लिए है। और हिबा यही था कि अगर हक महर ना भी देते तो भी, क्योंकि वो खुद अपने आप को पेश कर रही थी, लेकिन बहरहाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हक महर दिया था, बाज रिवायात के मुताबिक 400 और बाज के मुताबिक 500 दिरहम जो है, उस हक महर के बदले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा मैमूना से शादी की।
और ये आपके हरम में दाखिल होने वाली आखिरी खातून थी। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई और शादी नहीं की थी। और बाज़ सीरत निगारों ने ये लिखा है कि उमरतुल कदा के मौका पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमरा कर लिया और तीसरा दिन हुआ तो कुरैश के लोगों ने पैगाम भेजा कि आपकी मुद्दत पूरी हो गई, लिहाजा अब आप यहाँ से चले जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रिश्तेदारी थी, एक खून के रिश्ते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन लोगों के साथ। तो आपने उनसे कहा कि मुझे तुम यहाँ पर, मैं दुल्हा बनता हूँ, यानी मैं ग्रूम बनता हूँ, और मुझे यहाँ पे तुम थोड़ी मोहलत दे दो एक रात गुजारने की, और मैं वलीमा करता हूँ और तुम लोग भी आओ मेरे वलीमे की दावत में। तो इतना इन्होंने एक रूड जवाब दिया कि मैं कई दफ़ा सोचती हूँ कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन लोगों ने वाकई कितनी ही तकलीफ़ें दी हैं कि वो जो एक नोबिलिटी होती है या एक थोड़ी सोच होती है कि रख रखाव या वजादारी, इन्होंने तो वो भी नहीं की। कहने लगे हमें आपकी दावत की ज़रूरत नहीं, आप जाएं। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से रवाना हो गए और अपने खादिम अबू राफे को उम्मुल मोमिनीन सैयदा मैमूना की देखभाल के लिए और उन्हें साथ लाने के लिए पीछे छोड़ा। और फिर सरिफ के मकाम पर जब आपने पड़ाव किया तो सैयदा मैमूना भी वहां आ गई और वहां पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा मैमूना के साथ खिलवत फरमाई और फिर जुलहज्जा में मदीना मुनव्वरा के लिए रवाना हुए। और सैयदा मैमूना के बारे में एक रिवायत बड़ी खूबसूरत है कि बाकी तमाम उम्महातुल मोमिनीन के कैंप्स थे ना, मेन दो कैंप्स थे, एक में सैयदा आयशा रदीलानहा, सैयदा हफ्सा रदीलानहा, सऊदा रदीलानहा, ये लोग थीं, और दूसरा जो जैनब बिनते जहश रदीलानहा, उम्मे सलमा, और इनका एक कैंप था। लेकिन सैयदा मैमूना रदीलानहा ने किसी कैंप में भी शिरकत ना की और इंतहाई एक गैर जानिबदारी की, इंतहाई एक हकीमाना और खूबसूरत इन्होंने ज़िंदगी गुजारी। गो कि दूसरी उम्महातुल मोमिनीन की भी शान में कोई कमी नहीं आती इन चीज़ों से, एक ह्यूमन एलिमेंट था जो उनके अंदर था। तो बहरहाल 81 साल की उम्र में यजीद बिन मुआविया के दौर में 61 हिजरा में इनकी वफ़ात हुई है और ये अजवाज मुतहरात में सबसे आखिर में फौत हुई हैं। और इनकी नमाज जनाजा इनके भांजे अब्दुल्ला बिन अब्बास ने पढ़ाई और लोग जब जनाजा उठाने लगे तो अब्दुल्ला बिन अब्बास ने फरमाया कि जब तुम इनका जनाजा उठाओ तो ज़ोर ज़ोर से हरकत ना देना बल्कि आहिस्ता आहिस्ता नरमी के साथ जनाजा लेकर चलना। और जनाजा जब कब्र पर पहुंचा तो सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास खुद कब्र में उतरे और साथ अब्दुर्रहमान बिन खालिद बिन वलीद, क्योंकि खालिद बिन वलीद की जो वालिदा थी वो भी तो इनकी बहन थी ना सैयदा मैमूना की, तो ये भी रिश्तेदार थे, तो ये भी उतरे और इन्होंने नाश को कब्र में उतारा। और ये एक बड़ी खूबसूरत और बात है कि सैयदा मैमूना की वफ़ात उसी जगह हुई जहाँ उनकी शादी हुई थी और ठीक उसी जगह पर उनकी कब्र भी बनाई गई। और इनसे 76 अहादीस मरवी हैं और अब्दुल्ला बिन अब्बास इन्हीं के घर जाके सो रहते थे और वहाँ पर बहुत सी अहादीस जो हैं वो उन्होंने रिवायत की हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहज्जुद का जो मामूल था उसके हवाले से। सिला रहमी में बहुत पेश पेश रहती थी और सदका खैरात भी बहुत करती थी। फिर एक और वाकया पेश आया इस मौके पर और वो था सैयदा अम्मारा बिनते हमजा रदियल्लाहु अन्हुमा की किफालत का। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का से रवाना होने लगे तो हमजा रदियल्लाहु अन्हु की बेटी पीछे से आवाजें देना शुरू कर दी उन्होंने कि ए चचा ए चचा। तो अली रदियल्लाहु तआला अन्हु ने उसका हाथ पकड़ा और फातिमा रदियल्लाहु अन्हा को दे दिया और कहा कि अपने चचा की बेटी को ले लो। और सैयदा फातिमा रदियल्लाहु अन्हा ने उसे उठा लिया और फिर बच्ची के बारे में अली, जैद और जाफर रदियल्लाहु अन्हुम ये सब आपस में एक कंपीट करने लग गए कि बच्ची का कफील कौन होगा। तो अली रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि ये मेरे चचा की बेटी है और मैंने इसे पकड़ा है तो ये मैं इसकी कफालत करूंगा। और जाफर रदियल्लाहु अन्हु ने कहा कि मेरे भी चचा की बेटी है और साथ ही इसकी खाला मेरे घर में है अस्मा बिनते उमैस। तो हमजा रदियल्लाहु अन्हु की एक बीवी जो है वो भी, इसका मतलब है कि सैयदा मैमूना बिनते हारिस की बहन लगती हैं। तो ये फर्क फर्क बापों की औलादें थी ना ये बहनें,
इसी तरह से जो हमजा रदीलान हुए वो भी फिर उन दामादों में शामिल हैं जो ह्यूमन हिस्ट्री की उस सफ में शामिल हैं जो खातून। तो बहरहाल उन्होंने कहा कि ये मेरे चचा की बेटी है और इसकी खाला मेरे घर में है तो लिहाजा मेरा ज्यादा हक है। सईदना जैद रदीअल्लाहु अन्हु ने कहा कि ये मेरे भाई की बेटी है, भाई इस सेंस में कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में सॉरी जो मदीना में मुहाजरीन की मुआखात कराई थी उसमें जैद रदीअल्लाहु अन्हु और हमजा रदीअल्लाहु अन्हु को भाई बनाया था, तो लिहाजा उन्होंने कहा कि ये मैं रखूंगा इस बच्ची को। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल खालतु बिमंजिलतिल उम, खाला माँ के दर्जे में होती है और लिहाजा जाफर रदील्लाहु अन्हु को सैयदा अम्मारा बिनते हमजा की जो कफालत है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सपोर्ट की। और आप देखिए कि किस तरह एक यतीम बच्ची के लिए अकाबिर सहाबा कंपीट कर रहे थे कि इनको हम अपने घर में रखें। तो उस वक्त फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिलजोई की थी सबकी कि सैयदना अली रदील्लाहु अन्हु से फरमाया अंत मिन्नी व अना मिनका, तुम मुझसे हो और मैं तुमसे हूँ। जाफर रदील्लाहु अन्हु से फरमाया अशबह तखल्की व खुलुकी, तुम खल्क और खुलुक दोनों में मुझसे मुशाबे हो। और जैद रदील्लाहु अन्हु से फरमाया अंत अखूना व मौलाना, तुम हमारे भाई और मौला यानी आजाद करदा गुलाम हो। तो बहरहाल बाद में फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बच्ची की अम्मारा की शादी की थी सलमा बिन अबी सलमा से यानी उम्मे सलमा के बेटे से रदियल्लाहु अन्हा के। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सलमा क्या मैंने तुम्हारे एहसान का बदला दे नहीं दिया, यानी वो एहसान जो तुमने मुझ पे किया था जब तुमने उम्मे सलमा का निकाह मुझसे पढ़ाया था बहैसियत वली। ये कितनी खूबसूरत बात है, निकाह पढ़ाया था या शादी कराई थी, बहरहाल के यानी यही थे सबसे बड़े बेटे और यही माँ के उस वक्त वली बने थे। आप देखिए कि खुशकिस्मती उन ख्वातीन की जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में आई, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे सारी की सारी इज्जत दूसरे को ग्रांट कर देते थे कि तुमने मुझ पे एहसान किया। सलमा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब आज मैंने तुम्हारे उस एहसान का बदला चुका दिया है क्योंकि मैंने हमजा की बेटी तुम्हारे निकाह में दे दिए। फिर उसके बाद दो मेजर वाकयात हुए। मक्का के हीरे मुसलमान होते हैं, सबसे पहले अम्र इब्न अल आस, और ये हैरत अंगेज है कि इन्होंने इस्लाम कबूल किया नजाशी के हाथ पर। और नजाशी जो है वो हिस्ट्री में ताबई के नाम से जाना जाता है कि वो ताबई थे, और जो अम्र इब्न अल आस हैं ये सहाबी थे। तो ये एक यूनिक एक मकाम है कि जहां पर एक ताबई की दावत पर एक सहाबी मुसलमान हुए हैं। और सैयदना अम्र इब्न अल आस अपने इस्लाम लाने का वाकया बयान करते हुए खुद फरमाते हैं कि मैं इस्लाम का सख्त दुश्मन था, मैं बदर में भी मुशरिकीन के साथ था लेकिन मैं बच गया, उहद में भी मैं उन्हीं के साथ था फिर मैं निजात पा गया, और खंदक में भी मैं मुशरिकीन ही के साथ था और जान बचाने में कामयाब रहा। आखिर मैंने अपने दिल में सोचा कि मैं कब तक पीठ फेरता रहूं और जंग करता रहूं, अल्लाह की कसम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरैश पर जरूर गालिब आएंगे। तो मैं जो है कहीं और चला गया किसी और मकाम पर, एक कस्बा है वहद ताइफ के नजदीक, मैं वहां चला गया जहां मेरा माल था और मैंने लोगों से मेल जोल कम कर दिया। जब हुदैबिया का वाकया पेश आया और सुलह हुदैबिया के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ ले गए और कुरैश मक्का अपनी तरफ से बड़ा एक कारनामा करके मक्का में बैठ गए, तो मैंने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ लाजिमन मक्का में दाखिल होंगे, लेकिन मेरे लिए मक्का में तो कोई ठिकाना है और ना ही ताइफ में, यानी मैं कहाँ सर छुपाऊंगा अगर मैंने क्योंकि मैंने इतनी दुश्मनी की है इनकी, लिहाजा यहां से निकल जाने से बेहतर कोई रास्ता नहीं, मैं मक्का छोड़ देता हूँ। और अभी इस्लाम मेरे दिल में नहीं था और मैं यही कहता था कि अगर सारा कुरैश भी मुसलमान हो गया तब भी मैं मुसलमान नहीं हूंगा। चुनांचे मैं मक्का आया, अपनी कौम के लोगों को जमा किया और वो मेरी राय को बहुत अहमियत भी देते थे और ये बड़े दाना इंसान थे और मेरी बात बड़ी तवज्जो से सुनते थे। तो मैंने कहा कि ये जो हालात पेश आ रहे हैं इसमें तुम लोग, अगर मैं तुम लोगों को कोई राय दूं तो तुम लोगों का मेरे बारे में क्या ख्याल है,
तो उन्होंने कहा कि आप हमारे बड़े सरदार हैं और बायस खैर व बरकत हैं, आप जो कहेंगे हम मानेंगे। तो मैंने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं देख रहा हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम मामलात पर तेजी से छा रहे हैं, और इन हालात में मेरी एक राय है कि हम नजाशी के पास चले जाएं, उसी के साथ मिल जाएं और उसी के पास रहें। अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गालिब आ गए तो हम नजाशी के पास होंगे, हमें नजाशी के मातहत होना मोहम्मद के मातहत होने की नस्बत ज्यादा पसंद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और अगर कुरैश गालिब आ गए तो कुरैश तो हमारे बारे में जानते हैं कि हम कौन हैं, तो फिर हम वापस आ जाएंगे। तो मेरी कौम के लोगों ने कहा कि बड़ी अच्छी राय है, चलो चलते हैं। तो मैंने उनसे कहा कि फिर नजाशी के लिए कुछ तोहफे जमा करो, और नजाशी को हमारे इलाके का चमड़ा लेदर बहुत पसंद था, तो हमने उसके लिए बहुत सी खालें जमा की और फिर हम मक्का से चले और नजाशी के पास पहुंच गए। अब ये जो लोग थे ना, ये मक्का के एलीट थे, इनकी बादशाहों के दरबारों तक रसाई थी। आगे हमें खालिद बिन वलीद रदियल्लाहु अन्हु के वाक्य से भी ये पता चल रहा है। अब वो कहते हैं सईदना अम्र बिन लास कि अल्लाह की कसम हम नजाशी के पास ही थे कि वहां अम्र बिन उमैया दमरी आ गए, और ये वो वक्त है कि जब वो खत लेकर आए नजाशी के पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जिसमें लिखा था कि उम्मे हबीबा बिनत अबी सुफियान से नजाशी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी कर दे। तो अम्र जब नजाशी के पास आए अम्र बिन उमैया और मुलाकात करके वापस चले गए, तो मैंने अपने साथियों से कहा कि देखो ये अम्र बिन उमैया आए हैं, और अगर मैं नजाशी को जाकर कहूँ कि इस शख्स को मेरे हवाले कर दो तो वो इसको मेरे सपोर्ट कर दें, मैं इसकी गर्दन उड़ा दूंगा, और कुरैश इस बात पर बड़े खुश होंगे कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सफ़ीर को कत्ल कर लिया है। तो चुनांचे मैं गया नजाशी के पास और मैंने उसे सजदा किया। तो उसने कहा मेरे दोस्त खुशामदीद, क्या अपने इलाके से मेरे लिए कोई तोहफा लाए हो, जैसे बादशाह कहते हैं। फिर वो तोहफा मैंने उसे पेश किया तो उसे बहुत पसंद आया, उसने उनमें से कुछ खालें अपने फौज के जर्नैलों को भी तकसीम की, कुछ उसने तोशा खानों में भी डाल ली, रख ली यानी प्रिजर्व कर ली, और उनकी तादाद भी लिख ली। तो मैंने देखा कि बादशाह आज बड़े खुशगवार मूड में है तोहफे तहाइफ लेकर। तो मैंने कहा कि बादशाह सलामत, मैंने एक आदमी को देखा है, वो भी आपके पास से निकल कर गया है, और वो हमारे इस दुश्मन का सफीर है जिसने हमें तबाह कर दिया है और हमारे सरदारों और बेहतरीन लोगों को कत्ल कर दिया है, लिहाजा इस शख्स को मेरे हवाले कर दें ताकि मैं इसे कत्ल कर दूं। तो बादशाह मेरी ये बात सुनकर बहुत नाराज हुआ और उसने मेरी नाक पर ऐसा जोरदार थप्पड़ मारा कि मुझे यूं महसूस हुआ कि उसने मेरी नाक तोड़ दी है। सुभान अल्लाह, अपनी ही बात किस तरह डिटेल में बता रहे हैं, कितने सच्चे ये लोग थे। मेरे नथनों से खून बहना शुरू हो गया, मैं अपने कपड़ों से खून साफ करने लगा। मुझे इस कदर जिल्लत और नदामत हुई कि अगर जमीन फट जाती तो मैं नजाशी के खौफ की वजह से उसमें समा जाता। मैंने कहा बादशाह सलामत, अगर मुझे मालूम होता कि आप इस बात को नापसंद करेंगे तो मैं ये बात हरगिज ना करता। तो नजाशी ने कहा कि अमर, तू मुझसे उस रसूल के सफीर को मांगता है जिन पर वो अजीम फरिश्ता नाजिल होता है जो मूसा और ईसा के पास आया करता था अलैहिस्सलाम, और इसलिए मांगता है कि तू उसे कत्ल कर दे। अमर कहते हैं कि नजाशी की बात सुनकर अल्लाह ने मेरे दिल की काया पलट दी। मैंने अपने दिल में कहा कि अरब और अजम ने हक को पहचान लिया है और तू अभी तक हक की मुखालिफत कर रहा है। मैंने कहा बादशाह सलामत, क्या आप भी इस बात की गवाही देते हैं? तो उसने जवाब दिया, अमर मैं गवाही देता हूँ कि वो अल्लाह ताला के पैगम्बर हैं, मेरी बात मानो और उनकी इत्तिबा अख्तियार कर लो, अल्लाह की कसम वो हक पर है और वो यकीनन अपने मुखालिफिन पर इसी तरह गालिब आ जाएंगे जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन और उसके लश्करों पर गालिब आए थे। तो फिर ये रेडिली तैयार हो गए और कहते हैं कि मैंने कहा कि क्या आप मुझसे उनके लिए इस्लाम की बैत लेंगे? तो नजाशी ने कहा कि हाँ। फिर नजाशी ने अपना हाथ बढ़ाकर मुझसे इस्लाम की बैत ले ली। उसके बाद उसने हाथ धोने का एक बर्तन मंगवाया, मेरा खून धोया, मुझे नए कपड़े पहनाए क्योंकि मेरे कपड़े खून आलूद हो चुके थे। फिर मैं अपने साथियों के पास आ गया, वो मुझे नजाशी के कपड़े पहने हुए देखकर बड़ा खुश हुए कि उन्होंने पूछा कि क्या आपको अपना मकसद हासिल हो गया है? मैंने जवाब दिया कि मैंने पहली ही बार बात करने को मुनासिब नहीं समझा, इसलिए मैं दोबारा इनके पास जाकर बात करूंगा। उन्होंने कहा हाँ हाँ ठीक है, तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। और फिर मैं उनसे अलग हो गया जैसे मैं अलहदगी में अपना कोई काम करना चाहता हूँ, और उनको बताए बगैर साहिल पर आकर एक कश्ती देखी, उसमें सवार हो गए
और वहां से वो कहते हैं कि उन्होंने उस कश्ती ने मुझे हिजाज की एक बंदरगाह पे पहुंचाया। वहां से मैं निकला, मेरे पास रकम मौजूद थी, मैंने एक ऊंट खरीदा और मदीना की तरफ चल पड़ा। और जब मैं मर्रत दोहरान से होता हुआ आगे जरा निकला तो मैंने देखा कि मेरे आगे आगे दो लोग जा रहे हैं, उनमें से एक खेमे के अंदर है और दूसरे ने दोनों सवारियों को पकड़ा हुआ है। और दूर से मैंने देखा कि ये तो खालिद बिन वलीद हैं। और मैंने इनसे पूछा कि कहाँ का इरादा है, तो उन्होंने जवाब दिया, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जा रहा हूँ, लोग इस्लाम कबूल कर रहे हैं और कोई काबिले जिक्र शख्स तो पीछे बाकी रहा नहीं है, और अगर मैंने इस्लाम कबूल ना किया तो हमारी गर्दनों को इसी तरह पकड़ा जाएगा जैसे गो को उसके गार से पकड़ लिया जाता है। तो मैंने कहा कि अल्लाह की कसम, मैं भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के पास जाऊं और मेरा इरादा भी इस्लाम कबूल करने का है। और हमारी गुफ्तगू सुनकर उस्मान बिन तलहा खैमे से निकल आए। और ये कौन है उस्मान बिन तलहा? काबा के कुंजी बरदार भी थे और ये वही है कि जो सैयदा उम्मे सलमा रदी अल्लाह अन्हा को अकेला देख कर कि वो मक्का से मदीना अकेली जा रही थी तो इन्होंने उनको इनके उनके ऊंट के साथ चले थे और उनको मदीना पहुंचाया था और बगैर किसी उजरत के, बगैर किसी किस्म के मोटिव के इनको मदीना पहुंचा कर वापस चले गए थे। और उम्मे सलमा फरमाती थी कि मैंने उस्मान बिन तलहा से ज्यादा कोई सफर का साथी बेहतर और ऑनरेबल नहीं देखा। खैर, तो कहते हैं कि हम सब ने मिलकर एक जगह पड़ाव डाला और इकट्ठे ही सफर करते हुए हम मदीना पहुंच गए। और फिर अम्र इब्न लास एक और बात कहते हैं कि एक आदमी, उसको मैं कभी नहीं भूलूंगा, जिससे हमारी मुलाकात अभी इनबा के कुएं के पास हुई थी और वो चीख चीख के कह रहा था, ए नफा उठाने वाले, ए नफा उठाने वाले। और हमने उसकी इस बात से बड़ी नेक फाल ली, हम बड़े खुश हुए कि फिर उसने हमारी तरफ देखा और मैंने सुना कि वो कह रहा था कि इन दोनों को देकर मक्का ने अपने सिपा सालार दे दिए हैं। और मैं समझ गया कि उसका इशारा मेरी और खालिद बिन वलीद की तरफ था। फिर वो तेजी से भागकर मस्जिद की तरफ चला गया और मैंने गुमान किया कि उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी आमद की खुशखबरी सुनाई है। और फिर मेरा गुमान सही साबित हुआ। हमने हर्रा के मकाम में अपने ऊँटों को बिठाया, साफ सुथरे अच्छे कपड़े पहने। इस दौरान असर की अजान हो गई। हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए। आप सोचें कितना खुशी का और कितना सुकून का वो दिन होगा। तो हमने देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा अकदस चमक रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द बैठे हुए मुसलमान हमारे इस्लाम कबूल करने पर बेहद खुश थे। फिर खालिद बिन वलीद आगे बढ़े रदी अल्लाह अन्हु और उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर बैत की। फिर उस्मान बिन तलहा ने बैत की और फिर जब मैं आगे आया तो मैं इस तरह आपके आगे बैठा कि शर्मो हया के मारे निगाह ही ऊपर नहीं उठा सक रहा था। और मैंने इस शर्त पर बैत की कि मेरे साबिका तमाम गुनाह माफ हो जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम साबिका गुनाहों को मिटा देता है और हिजरत भी साबिका गुनाहों को मिटा देती है। अल्लाह की कसम, जब से हम दायरा इस्लाम में दाखिल हुए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई भी मामलात जो पेश आते उसमें किसी को मेरे और खालिद बिन वलीद के हम पल्ला नहीं समझा। अबू बकर रदी अल्लाह अन्हु के नज़दीक भी हमें यही मकाम व मर्तबा हासिल था और उमर रदी अल्लाह अन्हु के यहाँ भी मेरी यही कद्र मंजिलत थी। और फिर इसी तरह से ये फातह मिस्र भी हैं उमर रदी अल्लाह अन्हु के ज़माने से। और फिर सहाबा के जो इख्तलाफात हैं उनका फैसला अल्लाह सुबहान व तआला ने क़यामत के दिन करना है। हमारे लिए ये सब के सब सहाबाए किराम हैं। तो ये वफात के वक्त बड़ी देर तक रोते रहे और इन्होंने अपना चेहरा दीवार की तरफ कर लिया। तो उनके बेटे ने कहा कि अब्बा जान, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ये बिशारत नहीं सुनाई थी? क्या रसूलुल्लाह ने आपको ये खुशखबरी नहीं सुनाई थी? यानी ये कि इस्लाम पिछले सारे गुनाह जो हैं वो माफ़ कर देता है। तो इन्होंने कहा कि सबसे अफजल चीज़ जो हम शुमार करते हैं वो इस बात की गवाही है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और बेशक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। मुझ पर तीन तरह के हालात गुजरे हैं। एक हालत वो थी कि किसी को मुझसे ज़्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बुगज ना था और इससे बढ़कर मुझे कोई बात पसंद न थी कि मैं छुप कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल कर दूँ। अगर मैं इस हालत में फौत हो जाता तो मैं अहले दोज़ख में से होता।
जब अल्लाह ताला ने मेरे दिल में इस्लाम का नूर डाल दिया तो मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और मैंने अर्ज की कि अपना दायां हाथ आगे बढ़ाइए ताकि मैं आपकी बैत कर लूं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक आगे बढ़ाया तो मैंने अपना हाथ खींच लिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, मा लका या अम्र, अम्र क्या बात है? मैंने अर्ज की कि मैं एक शर्त आयद करना चाहता हूँ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या शर्त है तुम्हारी? मैंने अर्ज किया, मेरे गुज़िश्ता गुनाह माफ हो जाएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्र तुम्हें मालूम नहीं कि इस्लाम साबिका तमाम गुनाहों को मिटा देता है, हिजरत साबिका तमाम गुनाहों को मिटा देती है और हज से भी साबिका तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। कहते हैं, ये वो हालत थी कि इस हालत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर मुझे कोई महबूब न था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा मेरी आंखों में किसी का एहतराम न था और इतना एहतराम था कि मैं आंख भर कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देख नहीं पाता था और अगर मुझे कोई कहे कि मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुलिया बयान करूं तो मैं नहीं बयान कर सकता क्योंकि मैंने कभी आंख भर के आपको देखा ही नहीं। अगर मैं उस हालत में मर जाता तो उम्मीद थी कि मैं अहले जन्नत में से होता। फिर हम कुछ चीज़ों के वाली बने, मालूम नहीं कि इन मामलात में मेरा क्या हाल है। फिर जब मैं मर जाऊं तो मेरे साथ कोई नोहा करने वाली हो और ना ही कोई आग, और जब तुम मुझे दफन करने लगो तो मुझ पर अच्छी तरह मिट्टी डाल देना और फिर मेरी कब्र के पास इतनी देर ठहरना जितनी देर में ऊंट ज़िबा करके तकसीम किया जाता है, जितनी देर में ऊंट ज़िबा करके तकसीम किया जाता है ताकि मैं तुम्हारे साथ मानूस रहूं। ये उनकी एक ख्वाहिश थी, ये कुछ सुन्नत नहीं है, और देखूं कि मैं अपने रब के भेजे हुए फरिश्तों का क्या जवाब देता हूं। दूसरा वाकया खालिद बिन वलीद रदिल्लाहु अन्हु के कबूल इस्लाम का है। वो भी अपना मुशर्रफ बा इस्लाम होने का वाकया खुद सुनाते हैं। वो कहते हैं कि जब अल्लाह ताला ने मेरे लिए खैर और भलाई का इरादा फरमाया तो मेरे दिल में इस्लाम की मोहब्बत डाल दी। मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ तमाम जंगों में शरीक हुआ और हर जंग से वापसी के बाद मैं सोचता था कि मैं ही गलत हूँ और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ना एक दिन ज़रूर गालिब आएंगे। और हुदैबिया जब आप तशरीफ़ लाए तो मैं मुशरिकीन के साथ था और उस्फान के मकाम पर जब मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा के साथ जोर की नमाज पढ़ते देखा था तो मैंने सोचा था कि मैं हमला करूं और फिर मैं ना कर सका और मैंने कहा कि अच्छा ठीक है, मैं असर के वक्त हमला कर दूंगा। और असर के वक्त आपने सलातुल खौफ पढ़ा दी, इससे भी मैं बहुत मुतासिर हुआ और मैंने अपने दिल में कहा कि इस शख्स की तो हिफाजत की जा रही है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसलिए फिर हम एक तरफ हो गए थे। फिर सुलह हुदैबिया हो गई और कुरैश जब वापस जाने लगे सुलह करके तो मैंने अपने दिल में सोचा कि अब मेरे लिए क्या रह गया है पीछे, 10 साल तो जंग बंदी है और ये एक वॉरियर इंसान भी थे, जंग भी नहीं होनी, अब मैं करूं तो क्या करूं। तो सोचने लगे कि क्या नजाशी के पास चला जाऊं। तो फिर खुद ही कहते हैं कि मैंने सोचा कि नजाशी के पास तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा हैं, यानी वो तो उनके साथ एक बड़ा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड रखता है और उसने उनकी इत्तबा कर ली है। फिर सोचा कि हिरकल के पास चला जाऊं। अब आप इन सहाबा का मकाम ये देखते रहिए कि ये जा सकते थे नजाशी के पास भी और जैसे असाइलम होता है ना हिरकल के पास भी और ये ले सकते थे, लेकिन इसके तो मानी ये होंगे कि मैं अपना जो मुशरिकाना दीन है उसको छोड़कर नसरानियत या यहूदियत इख्तियार कर लूं और एक थर्ड ग्रेड सिटीजन या सेकंड क्लास सिटीजन की एक हैसियत से मैं रोम में रहा रहूं, तो ये भी फिर मुझे कबूल ना हुआ। और मैं इन्हीं सोचों में था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उमरतुल कदा करने के लिए मक्का तशरीफ ले आए और मैं भी मक्का से बाहर चला गया क्योंकि मैं फेस ही नहीं कर सकता था। और मेरा भाई वलीद बिन वलीद वो इस मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ही मक्का में दाखिल हुआ और ये शुरू में ही इस्लाम ले आए थे ग़ज़वा बदर के मौके पर। तो उसने मुझे ढूंढा और मैं उसे ना मिला क्योंकि मैं तो मक्का में था ही नहीं। तो फिर मेरे इस भाई ने वलीद बिन वलीद ने मुझे ख़त लिखा और ख़त क्या था, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अम्मा बाद, मैंने तुम्हारी इससे ज़्यादा ताज्जुब अंगेज बात कोई नहीं देखी कि तुम इस्लाम से दूर भाग रहे हो हालांकि तुम बहुत अकलमंद हो। क्या इस्लाम जैसे दीन से कोई शख्स जाहिल रह सकता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे तुम्हारे बारे में पूछा था कि खालिद कहाँ गए। मैंने अर्ज़ की, अल्लाह ताला उसे ले आएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जैसा शख्स इस्लाम से जाहिल नहीं रह सकता।
अगर वो अपनी जिद्दोजहद और अपनी तलवार की धार मुसलमानों के साथ शामिल कर दे तो उसके लिए बहुत बेहतर होगा और हम उसे दूसरे लोगों से मुकद्दम करार देंगे। मेरे भाई, तुम जिस बात से अब तक महरूम हो उसे हासिल करने की कोशिश करो, तुमने पहले ही बहुत से अच्छे मौके जाया कर दिए हैं। वो कहते हैं कि जब मेरे भाई का ये खत मुझे मिला तो इसको पढ़ने के बाद मैं मदीना रवाना होने के लिए तैयार हो गया। इस खत ने इस्लाम से मेरी रग़बत में इजाफा किया और मुझे ये पढ़कर बड़ी खुशी हुई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे बारे में पूछा है। और इस दौरान मैंने एक ख्वाब भी देखा कि मैं एक तंग और सख्त कहत ज़दा इलाके से निकलकर बेहद एक वसी और सरसब्जो शादाब इलाके में चला गया हूँ। और मैंने अपने दिल में कहा कि ये तो महज ख्वाबो ख्याल की बात है। बाद में जब मैं मदीना आया तो मैंने अबू बकर रदीलानों को यह ख्वाब सुनाया था, तो उन्होंने ख्वाब सुनकर फरमाया था, तुम जिस वसी और सरसब्ज शादाब इलाके में गए हो इससे मुराद दीन इस्लाम है, जिसे कबूल करने की अल्लाह ताला ने तुम्हें तौफीक अता फरमाई है, और तंग और कहत ज़दा इलाके से मुराद शिर्क है जिसमें तुम मुब्तला थे। तो फिर ये कहते हैं कि जब मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिरी का इरादा किया तो मैंने सोचा कि मैं किसको साथ लेके जाऊं। तो मैंने सफवान बिन उमैया से कहा कि क्या तुम देख नहीं रहे कि हम किस हालत को पहुंच गए हैं, हम इतने थोड़े रह गए हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरब और अजम पर गालिब आ गए हैं। अगर हम भी उनकी इत्तबा कर लें तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा शर्फ होगा। तो सफवान बिन उमैया ने इनकार कर दिया और कहा कि अगर सारी दुनिया भी मोहम्मद की पैरोकार हो जाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तब भी मैं उनकी इत्तबा नहीं करूंगा। तो हम अलग हो गए और मैंने दिल में सोचा कि नेचुरल सी बात है, गज़वा बदर में इसका बाप और भाई कत्ल हुए हैं, ये कैसे मुसलमान हो सकता है। उसके बाद मैंने इकरमा बिन अबू जहल से मुलाकात की और उनको भी मैंने यही कहा जो मैंने सफवान बिन उमैया से कहा, तो उसने भी यही जवाब दिया जो सफवान बिन उमैया ने दिया था। मैंने उसको कहा कि अच्छा, मेरी बात किसी को बताना मत। उसने कहा अच्छा, मैं नहीं बताऊंगा। खैर, मैं अपनी सवारी लेकर निकला तो मेरी उस्मान बिन तलहा से मुलाकात हो गई और मैंने कहा कि ये तो मेरा दोस्त है, इससे तो मैं अपने मामले का जिक्र करता हूँ, और लेकिन मुझे इसके वो आबाव अजदाद याद आ गए जो मुसलमानों के हाथों कत्ल हुए थे, तो फिर मैं चुप रहा। देखिए, अकलमंदी और सिर्फ खास खास लोगों से बात कर रहे हैं कि जिनमें ज़रा सा, और ये सब बाद में मुसलमान हुए, उस्मान बिन तलहा तो इनके साथ ही मुसलमान हो गए, इकरमा बिन अबी जहल और सफान बिन उमैया भी मुसलमान हो गए थे। तो फिर कहते हैं कि थोड़ी देर बाद मुझे ख्याल आया कि अब मैं क्या लैतु लाल करूं, मैं तो जाने भी वाला हूं, तो मैं उस्मान बिन तलहा से बात कर लेता हूं। तो मैंने उनको जब बताया तो उन्होंने कहा कि मेरा तो अपना यही इरादा है, और फिर हमने कहा कि हम फलां मकाम पर मिलेंगे, अगर तुम पहले पहुंच गए तो मेरा इंतजार करना, मैं पहले पहुंच गया तो तुम्हारा इंतजार करूंगा। और खैर, हम इकट्ठे हो गए तुलुए फजर से पहले, और सफर करते करते जब हम एक मकाम पर पहुंचे, हुदा कहते हैं, हुदा के मकाम पर पहुंचे तो हमारी अम्र इब्न अल-आस से भी मुलाकात हो गई, और उनसे भी हमारी जब गुफ्तगू हुई तो हमें पता चला कि हम तो सब मुसलमान होने के लिए जा रहे हैं। तो फिर हम सब इकट्ठे मदीना पहुंचे और इकट्ठे मदीना में दाखिल हुए, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमारी आमद की इत्तला मिल चुकी थी, आप बहुत खुश थे। मैंने अपना बेहतरीन लिबास पहना और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात के लिए चल पड़ा। रास्ते में मेरा भाई वलीद बिन वलीद मुझे मिला। उसने कहा जल्दी करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तुम्हारी आमद की खबर मिल चुकी है, वो तुम्हारी आमद से बहुत खुश हैं और तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। हमने अपनी रफ्तार तेज़ कर दी, फिर मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार की सआदत नसीब हुई। आप मुझे देख कर मुस्कराने लगे, मैंने आपके सामने खड़े होकर सलाम अर्ज़ की, आपने नहायत मुसर्रत के साथ मुस्कुराते हुए सलाम का जवाब दिया और मैंने शहादा कही, मैं इस बात की गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और आप अल्लाह के रसूल हैं। आप सोचें क्या वो मंजर होगा जब इन्होंने अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह ये कहा होगा खालिद बिन वलीद ने, तो क्या ये एक मंजर होगा। सुभान अल्लाह, अल्लाह की शान है। फिर खैर, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि आगे आ जाओ। फिर आपने फरमाया सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जिसने तुम्हें हिदायत से नवाजा, और तुम्हारी फरासत और अकलमंदी से मुझे यही उम्मीद थी कि तुम खैर और भलाई को कबूल ज़रूर करोगे। तो मैंने अर्ज़ की,
ए अल्लाह के रसूल, आपने देखा है कि मैं आपकी मुखालिफत और हक से दुश्मनी रखते हुए मुख्तलिफ मवाके पर मौजूद रहा हूँ। आप अल्लाह ताला से दुआ फरमाएं कि वो मेरे गुनाह माफ कर दे। क्या एहसास है, दोनों इतने जलील उल कदर सिपा सालार एलीट और ऐसे कदमों में आके बैठे हैं, और जब इस्लाम दिल में आता है तो सबसे पहला ख्याल क्या आता है कि या अल्लाह हमारे गुनाह माफ हो जाएं। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्लाम साबिका तमाम गुनाहों को मिटा देता है। ए अल्लाह, खालिद बिन वलीद के इन तमाम अफाल को माफ फरमा दे जो उसने तेरे रास्ते से रोकने के लिए किए थे। फिर खालिद बयान करते हैं कि फिर उस्मान और अम्र आगे बढ़े और उन्होंने भी इस्लाम कबूल किया, और हम सफर सन 8 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए थे। और अल्लाह की कसम, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे इस्लाम लाने के बाद दरपेश जंगी हालात और हवादिस में जितनी अहमियत मुझे देते थे, इतनी अहमियत सहाबा किराम में से किसी को भी नहीं देते थे। और उसकी वजह है क्योंकि जो फरासत इनकी थी, और इनके बारे में जो लेटर ऑन जो जंगें हुई हैं, जो रोमन्स के साथ हुई हैं, जो सीरिया में हुई है, जो जंगे यरमूक हुई है, हर एक के बारे में कहा जाता है कि ऐसा ऐसा टैक्टिक इस्तेमाल करते थे कि इंसान हैरान रह जाता है कि ये टैक्टिक्स अहले अरब में भी नहीं थे। एक टैक्टिक जिसकी ये डॉक्टर यासिर काजी जिक्र करते हैं, को पिंसर टैक्टिक, के फौजों को थिनली स्प्रेड कर देना और दूर दूर तक फौजी जो है वो फैला देना। और ये वो जो कोई चाइनीज जो एक वो वॉर जो एक्सपर्ट पता नहीं क्या उसका नाम, वो बताते हैं कि ये उसके यहाँ मिलता है यानी। और इधर तो ये था ही नहीं, तो हम यही कहेंगे कि खालिद रदीलानों की खास अल्लाह ताला ने मदद फरमाई हुई थी ये जज करने में कि जंग कैसे लड़ी जाती है और स्ट्रेटजी वॉर की कैसे बनाई जाती है। और इसी तरह से जंगे यरमूक के बारे में भी कहा जाता है कि वो सारी की सारी फतह जो है ना, वो खालिद रदीलानों का जो टैक्टिक्स थे ना, ये उनकी वजह से थी। और यही वो जंग है गालिबन के जिसमें उमर रदीलानों ने इनको माजूल भी किया था और फिर भी ये लड़े थे। और वाकई इखलास खालिद बिन वलीद रदीलानों का पता चलता है कि एक लफ्ज़, एक जुमला उन्होंने नहीं कहा, कोई उनके रिएक्शंस में तब्दीली नहीं आई। वह ना मोमिन है तो बेतेर भी लड़ता है। सिपाही उनको भेज दिया था वापस उमर रदीलानों ने कि जाओ लड़ना है तो जाओ। एक घोड़े पर सवार होकर ये वापस गए हैं और फिर ये लड़े हैं। और अबू उबैदा बिन जर्रा रदीलानों को जब सिपा सालार बनाया तो वो एक डिफरेंट सोच रखते थे, वो फिर इनको अहमियत देते थे, वो इनको अपने खेमे में बुलाते थे, इनसे मशवरा लेते थे, और इन्हीं के मशवरे के मुताबिक फिर जो हैं अहकामात वो देते थे। और इस तरह से ये जंगें जो हैं ये लड़ी गईं। फिर वो एक सरिया जिसके बारे में बाज जो मुअर्रिखीन हैं वो उसको गजवा कहते हैं और बाज उसको सरिया कहते हैं। गजवा उसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें बहुत से सहाबाए कराम, अकाबिर सहाबाए कराम शरीक थे। और दूसरे इसलिए भी बाज ने लिखा है कि इसको गजवा इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि इसकी जो एक, जैसे आप कहेंगे लाइव ब्रॉडकास्ट, अल्लाह सुबहान व तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई थी मैदान मूता की मदीना में, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां के जो खबर लेने वाला है, सॉरी खबर देने वाला है, उसके आने से पहले ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया था कि ये हो रहा है और ये सहाबा कराम शहीद हो गए हैं। और ये जमादिल उला सन 8 हिजरी में आपने रवाना फरमाया था ये सरिया। और हुआ ये था, ने के हाकिम के नाम भेजा था हारिस बिन उमेर अजदी है, मोता के मकाम पर शुरहबील बिन अमर गस्सानी। और ये अरब क्रिश्चियंस थे, जो गैसनेट्स थे ना गस्सानी, ये अरब क्रिश्चियंस थे और ये रोमन्स के बहुत करीब थे। और इसने शुरहबील ने जो हारिस बिन उमेर अजदी रदियल्लाहु अन्हु हैं उनको शहीद कर दिया। और सफीरों का जो कत्ल है वो उस वक्त भी एक बहुत बड़ा ऑफेंस था, और इन एक सफीर के अलावा और कोई सफीर कत्ल हुआ भी नहीं है। हत्ता कि खुसरो ने भी सफीर को कत्ल नहीं किया था, हालांकि इतना उसने रिएक्ट किया था। तो इस जारहियत की सजा देने के लिए 3,000 सहाबा कराम पर मुश्तमिल एक लश्कर तैयार करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मूता की तरफ रवाना फरमाया। इसको मूता भी पढ़ा गया है और मुक्ता भी पढ़ा गया है। और अमीर जो है वो आपने जैद बिन हारिसा को बनाया, और साथ ये ताकीद फरमाई कि जैद बिन हारिसा लोगों के अमीर हैं, अगर जैद शहीद हो जाए तो जाफर बिन अबी
शहीद हो जाए तो फिर मुसलमान ये कहा कि फलां शहीद हो जाए तो फलां, फलां शहीद हो जाए तो फलां, तो इसका मतलब होता है कि वो सब शहीद होंगे। तो इस पर भी जो सहाबा हैं उन्होंने कोई उनकी हिम्मतें कम ना पड़ी और उन्होंने कहा कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला हमारे लिए किया है हमें वो मंजूर है। बहरहाल एक सफेद रंग का परचम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तैयार करवाया, जैद बिन हारिसा को अता किया और उन्हें ताकीद फरमाई कि वहां पहुंचे जहां हारिस बिन उमैर को कत्ल किया गया है। तो फिर ये शाम की तरफ रवाना हुए और रास्ते में जब कुछ इस तरह के वाकयात हुए हैं, ईमान अफरोज मसलन अबू हुरैरा रदियल्लाहु भी साथ थे और उनकी जब नजर पड़ी रोमन्स के इतने बड़े लश्कर के ऊपर, तो अब एक जो मुर्रखीन ने लिखा है वो तो ये लिखा है कि हिरकल की अपने लश्करों की यानी सिपाहियों की तादाद 1 लाख थी और गस्सानी भी 1 लाख जो है ना की फौज लेकर आ गए थे। लेकिन लेटर ऑन डॉक्टर यासिर काजी स्पेशली वो इस बात से तागरीनी करते, वो कहते हैं 2 लाख नहीं हो सकती, ये बहुत एक आउटरेजस बहुत ज्यादा बड़ी एक तादाद बता दी गई है, इतने ज्यादा क्यों निकलने थे और ये कम थे और तकरीबन वो कहते हैं कि 10,000 थे, अल्लाह आलम। लेकिन हमें हमारे ये सेफ पोजीशन यही है कि हम सीरत निगारों के साथ ही रहें। तो बहरहाल ये अगर 3,000 के अगेंस्ट 2 लाख थे तो फिर ये 1:66 का रेशो था, एक मुसलमान के अगेंस्ट 66 ईसाई। और इस मौके पर अब्दुल्ला बिन रवाहा रदीलानो ने एक पुरजोश खिताब किया और लोगों से कहा कि लोगों अल्लाह की कसम आप इसी मकसद से दामन बचा रहे हैं जिसकी खातिर आप वतन से निकले थे, मोमिन का मतलूब व मकसूद सिर्फ शहादत है, हम मुशरिकों से कुव्वत या कसरत के बल पर नहीं लड़ते बल्कि हम तो सिर्फ इस दीन के बल बोते पर लड़ते हैं जिसके जरिए अल्लाह ताला ने हमें सरफराज फरमाया है, लिहाजा कदम उठाओ और आगे बढ़ते जाओ, हमें 2 भलाइयों में से 1 खैर जरूर हासिल होगी, या तो फतह और या फिर शहादत। और सहाबा किराम ने जब ये ईमान परवर खिताब सुना तो कहने लगे अल्लाह की कसम इब्ने रवाहा ने बिल्कुल सच फरमाया है। इसके बाद वो सब लश्कर जो है वो दुश्मन इस्लाम के मुकाबले के लिए आगे चल पड़ा। और इस मौके पर जब लश्कर को देखा रोमन्स के लश्कर को अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु ने, तो वो कहते मेरी आंखें बाहर आ गई हैरत से। तो एक सहाबी ने कहा कि अबू हुरैरा तुम्हें हैरत हो रही है कि इतने लोग कहाँ से आ गए और हम कितने कम हैं, तो तुमने हमें बदर में देखना था, हम उस दिन इससे भी कम थे। तो इसी तरह से एक और जो वाकया है वो ये है कि अब्दुल्ला बिन रवाहा जो हैं इन्होंने इनके घर में एक यतीम बच्चा जैद बिन अरकम ये इन्होंने परवरिश कर रहे थे उसकी, और वो इस सफर में साथ था उनके, और कहते हैं कि आपने अपनी सवारी पर सामान के पीछे मुझे भी बिठा लिया और सफर जारी था कि एक रात को मैंने आपको ये शेर पढ़ते सुना कि ए मेरी ऊंटनी जब तू मुझे आगे पहुंचा दे और अलहिसा के बाद 4 दिन की मुसाफत तक मेरा सामान ले जाए तो तू आजाद होकर खुश व खुर्रम रहे, मतलब ये था कि मैं शहीद हो जाऊं। तो कहते हैं कि मैंने ये अशआर सुने तो मैं रो पड़ा, तो अब्दुल्ला बिन रवाहा रदीलानो ने मुझे कोड़ा मारा और कहने लगे ए बच्चे अगर अल्लाह ताला मुझे शहीद कर दे और तुम इस सवारी पर अकेले बैठकर वापस चले जाओ तो इसमें क्या हर्ज है, यानी अभी तो तुम सामान और मेरे साथ आई हो तो अच्छे खुले होके बैठ के वापस चले जाना। कितनी एक खूबसूरत और मस्बत और पॉजिटिव सोचें थी इन लोगों की। सबसे पहले जैद बिन हारिसा मुजाहिद हैं जिन्होंने मैदान जंग में अपने घोड़े के नीचे से पांव काटे हैं और उन्होंने ये काम इसलिए किया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जाफर को अल्लाह ताला ने जन्नत में उनके 2 बाजुओं के एवज 2 पर अता फरमा दिए हैं जिनके जरिए उड़कर वो जहां चाहें जा सकते हैं, और इसीलिए उनको जुल जनाहैन कहा जाता है, 2 परों वाले। और अब्दुल्ला बिन उमर के बारे में आता है कि वो जब भी उनके बेटे सईदना जाफर रदीलानों के बेटे अब्दुल्ला बिन जाफर को मिलते थे तो कहते थे अस्सलामु अलैका यबना दिल जनाहैन, ए 2 परों वाले के बेटे तुझ पर सलामती हो। और अब्दुल्ला बिन उमर भी गज़वे मूता में शरीक थे। फिर उसके बाद सईदना अब्दुल्ला बिन रवाहा
ने परचम उठाया और थोड़ा सा उन्होंने तरद्दुद किया और फिर अपने आप को उन्होंने मलामत की। और फिर उनका एक चचाजात भाई उनके लिए गोश्त से भरी हुई एक हड्डी ले आया कि ये गोश्त खा लो ताकि आपके अंदर थोड़ी ताकत आ जाए। तो ये खाने लगे और खाते खाते अचानक उनको ऐसे जंग में हजूम की आवाज आई, तो कहने लगे अपने आप से कि अरे तुम अभी तक इस दुनिया में मौजूद हो। और वो फेंक दी आधी खाई हुई हड्डी और गए और जाकर लड़े और शहीद हो गए ये भी। और इनकी शहादत के बाद एक सहाबी थे साबित बिन अकरम, उन्होंने परचम थामा और उन्होंने मुसलमानों से कहा कि किसी एक शख्स को अपना अमीर बना लो। तो मुसलमानों ने कहा कि आप ही हमारे अमीर हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, मैं ये इमारत नहीं ले सकता। फिर लोगों ने खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह अन्हु को अपना अमीर बनाया और फिर उन्होंने आगे बढ़कर परचम संभाला। और ये भी कहा जाता है कि खुद साबित बिन अकरम ही ने उनको परचम दिया और उनको कहा कि आप जंग के असूलों कवायद हमसे कहीं ज्यादा बेहतर जानते हैं। तो खालिद बिन वलीद ने उस वक्त बड़ी कसर नफसी नजर आती है इनके अंदर कि इन्होंने कहा कि आप इसके ज्यादा हकदार हैं क्योंकि आप उन हजरात में से हैं जिन्हें गजवाए बदर में शिरकत की सआदत नसीब हुई थी। फिर खैर मुसलमानों ने मुत्तफिक होकर सैयदना खालिद बिन वलीद को अपना अमीर बनाया। और फिर इन्होंने इनकी जो स्ट्रेटजी थी कि इन्होंने जो लोग आगे थे उनको पीछे कर दिया, जो दाएं थे उनको बाएं कर दिया, बाएं वालों को दाएं किया, पीछे वालों को आगे किया। और रोमन्स ने फिर जिन जिन को फेस किया सबको ऐसे लगा कि ये तो कोई नए लोग आ गए हैं और उनको ऐसे लगा कि जैसे शायद कोई नई इनके पास पीछे से फौज आ गई है। और इससे वो घबरा भी गए और बहुत ही जबरदस्त जंग हुई। और खालिद रदी अल्लाह ताला अन्हु खुद फरमाते हैं कि जो मोता का दिन है उस दिन मेरे हाथ से 9 तलवारें टूटी, सिर्फ एक यमनी तलवार थी कि जो बची, एक यमन की बनी हुई चौड़ी तलवार के सिवा कोई तलवार मेरे पास बाकी नहीं बची। और इधर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने बजरिया वही सारी खबरें अता फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जैद ने परचम को पकड़ा और वो शहीद हो गए हैं। फिर इसे जाफर ने ले लिया है, वो भी शहीद हो गए हैं। फिर इसे इब्ने रवाहा ने थाम लिया है और वो भी जामे शहादत नोश कर गए हैं। ये बयान करते हुए आपकी आंखें अश्कबार हो गईं। और अब परचम अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार ने पकड़ लिया है, हत्ता कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को फतह और नुसरत से सरफराज फरमा दिया है। अब इस बात पर बड़ी डिबेट हुई है कि ये जो मुता का जो सारा जंग है ये शिकस्त थी, फतह थी या कुछ भी नहीं था। तो उसमें जो फैसला कुन बात है वो ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फतह करार दिया है। और खालिद बिन वलीद रदिलानो इसी तरह से लड़ते लड़ते बड़े ही तरीके से मुसलमान फौज को वहां से निकाल लाए और फिर ये वापस मदीना आए। और कुछ लोगों को इश्काल हुआ जब ये मदीना वापस आए ना, तो कुछ लोगों को इश्काल हुआ कि कहीं ये उन लोगों में से तो नहीं है कि जो मैदान जंग से फरार होके आ जाते हैं। और फिर ये लोग काफी इस बात पे परेशान भी हुए। तो फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, ये वो नहीं है, ये वो है कि जो हिकमत अमली के तहत वहां से निकलकर किसी और वक्त पर किसी और तरीके से जंगी चाल चलकर तो हमला आवर होते हैं। और इसी जंग में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खालिद बिन वलीद है उनको सैफुम मिन सुयूफिल्लाह का लकब दिया था और फरमाया था कि ए अल्लाह, वो तेरी तलवारों में से एक तलवार है, लिहाजा तू उसके जरिए दुश्मनों से इंतकाम ले ले। और उसी दिन से फिर इनको सैफुल्ला के नाम से पुकारा जाने लगा। यहाँ पे एक वाक्या भी पेश आया खालिद बिन वलीद रदिल्लाहु ताला अन्हु ही की जो सिपा सालारी है, जो यानी ये अमीर थे उस वक्त उसमें, कि एक यमनी था जो कि साथ सिर्फ जंग लड़ने के लिए शरीक हो गया था और रोमन्स का कोई माल लेने के लिए। तो उसने एक रूमी को मारा और उसका सिर्फ जो था ना मकसद वो यही था कि वो उनकी कोई जो इतनी बड़ी बड़ी उनकी जो टोपियां और उनके अंदर नग लगे हुए होते थे और उनका ऐसा आर्मर होता था वो लेने के लिए। तो उसने एक रूमी को मार लिया
और जो है उसका माल उसने ले लिया। इस माल को कहते हैं सल्ब, ये माल गनीमत नहीं होता, ये सल्ब होता है। ताला ने मुसलमानों को फतह अता फरमाया और जैसे यानी अपनी फौज के उसमें रख लिया माल में। तो ये औफ रदिलानु, औफ बिन मालिक अशजई, ये एक सहाबी हैं, ये वहां थे। तो ये कहते हैं कि मैं खालिद रदिलानों के पास गया और मैंने कहा कि आपको नहीं पता कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फैसला फरमाया है कि सल्ब कातिल का हिस्सा होता है। तो उन्होंने कहा कि हाँ, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज्यादा है जो इसको एक को मिल जाएगा, तो इसलिए मैंने इसमें से कुछ वापस लिया है। मैंने इंसिस्ट किया खालिद से कि आप ये वापस करें उसका, तो खालिद रदिलानों ने इनकार कर दिया। जब हम वापस आए तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि खालिद रदिलानों ने ऐसा किया। तो आपने खालिद से पूछा कि खालिद तुमने ऐसा क्यों किया? तो उन्होंने अर्ज की किया, रसूल अल्लाह मैंने इस माल को बहुत ज्यादा समझा। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खालिद तुमने जो कुछ लिया है वो उसको वापस कर दो। अच्छा, ये सुनकर औफ बिन मालिक कहते हैं कि मैंने खालिद से कहा कि मेरी बात पूरी हो गई ना, और यानी मैं ही ठीक कह रहा था ना, तो जैसे जताया जाता है ना। तो जरा रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहसास देखिए कि आपने पूछा कि क्या बात, तुमने क्या कही थी। तो फिर जब मैंने बताया कि मैंने इनको मना किया था और इन्होंने नहीं मानी, तो अब मैंने इनको जताया है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात पे नाराज हुए कि तुमने क्यों जताया है, और आपने फरमाया खालिद इसे वापस ना करना। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझसे मुखातिब हुए और फरमाया, क्या तुम मेरे लिए मेरे उमरा को छोड़ नहीं सकते? तुम्हें तो उनके उमूर की खैर और भलाई हासिल हो और उनके हिस्से में सिर्फ डांट डपट आए। यानी कितनी सेंसिटिविटी है कि हाँ ठीक है, मेरे एक बनाए हुए अमीर से एक अगर ऐसी गलती हुई है जिसको मैंने बाद में करेक्ट किया है, तो तुम उसको जता क्यों रहे हो? तुम उसको किस बात का, जैसे कहते हैं ना रब इन करना, तो सारी मेहनतें भी ये करें और डांटे भी ये खाएं, और तुम लोग जो हो आराम भी इन्हीं के जरिए से पाओ, और साथ साथ तुम इनको जताओ इनकी गलतियां। तो आपने फरमाया कि अब मत देना खालिद। सुभान अल्लाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाफर रदिल्लाहु के घर ताजियत के लिए तशरीफ ले गए, और सैयदा अस्मा बिनत उमैस खुद फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ लाए, उस वक्त मैं 40 खाले रंग चुकी थी, आटा भी गूंद चुकी थी, और अपने बच्चों को नहला धुला के तेल मल के साफ सुथरा कर चुकी थी। तो आपने फरमाया कि जाफर के बच्चों को मेरे पास लाओ। मैंने उन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें प्यार किया और उस दौरान आप रो रहे थे। तो मैंने अर्ज की कि या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, आप क्यों रो रहे हैं? क्या जाफर और उनके साथियों के बारे में आपको कोई इत्तला मिली है? तो आपने फरमाया, हाँ, वो आज शहीद हो गए हैं। ये सुनकर मैं खड़ी हो गई और रोने चीखने लगी, और मेरे पास और औरतें भी जमा हो गई, और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर तशरीफ ले गए। तो फिर आपने फरमाया कि जाफर के घर वालों से गाफिल ना होना, इनके लिए खाना पकाना, क्योंकि वो जाफर के गम में मशगूल हैं। और सईद आयशा रदील्ला तआला फरमाती हैं कि जब जैद बिन हारिसा, जाफर बिन अबी तालिब और अब्दुल्ला बिन रवाहा शहीद हो गए, तो उस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक से गम बहुत नुमाया था। और फरमाती हैं कि मैं दरवाजे की झुरी से देख रही थी, और एक आदमी आपके पास आया और उसने कहा कि अल्लाह के रसूल, जाफर के घर की औरतें रो रही हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया कि उन्हें मना करो। वो आदमी गया और फिर वापस आया और कहने लगा कि वो मेरी बात नहीं मान रहे। आपने फिर फरमाया कि उन्हें मना करो। वो फिर वापस आया और कहने लगा कि अल्लाह की कसम, वो हम पर गालिब आ गई हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इनके मुंह में मिट्टी डाल दो। और सईद आयशा फरमाती हैं कि मैंने उस आदमी से कहा कि अल्लाह तेरी नाक खाक आलूद करे, तू ये काम करता है ना, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ पहुंचाने से बाज आता है, या तो उनको चुप करवा लो, और या फिर बार बार इस मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके क्यों बता रहे हो फिर, यानी क्यों डिस्टर्ब कर रहे हो? वो तो पहले ही इतने गमगीन हैं। तो यहां से एक इशारा बड़ा हमें पता चलता है मुनासिब, कि मैयत के करीबी रिश्तेदारों, हमसायों, दोस्त अहबाब के लिए जरूरी है कि वो मैयत के घर वालों के लिए खाना भेजें। और लेकिन ये जो आज हमारा रवाज है मैयत के घर वालों के पास जमा होना और उन्हीं के घर से खाना खाना, तो ये दुरुस्त नहीं है। जरीर बिन अब्दुल्ला रदिलानों से रिवायत है कि हम मैयत के घर वालों के पास जमा होने
और जमा होने वालों के लिए खाना तैयार करने ही को नौहा शुमार करते थे। और हमारा क्या हाल है, हमारे मेन्यू तैयार हो रहे होते हैं, केटरिंग हो रही होती है। और फिर ये जब लश्कर वापस आया तो इनके इस्तकबाल के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से बाहर तशरीफ़ ले गए, और बच्चे भी जा रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ ले गए। और आपने फरमाया कि बच्चों को पकड़ कर अपने साथ सवारियों पर बिठा लो और जाफ़र का बेटा मुझे दे दो। सुभान अल्लाह, वो भी क्या मंजर होगा, कितना रिक्कत आमेज़ होगा। अभी तो जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु वापस आए थे, कितने सालों के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से इन अपनी प्यारी हस्तियों की मौत जो है उनको सहा है और उनको जो बर्दाश्त किया है, वो भी एक बहुत ही बड़ी ईमान की एक निशानी है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाफ़र रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे को अपने साथ बिठाया और इनका इस्तकबाल किया, और लेटर ऑन भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके साथ बहुत बहुत शफकत से पेश आते थे। और अब्दुल्ला बिन रवाहा के बारे में ये आता है कि किसी ने ख्वाब में देखा कि ये जो तीनों सिपहसालार शहीद हुए तो ये तीनों ही जो है वो जन्नत में थे और इनके सोने के पलंग थे, लेकिन इनका पलंग जो है वो थोड़ा सा टेढ़ा था, अब्दुल्ला बिन रवाहा का। तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि मैंने ऐसे क्यों देखा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो जो बिल्कुल शुरू में थोड़ा सा उन्होंने तरद्दुद किया है उसकी वजह से। बड़ी ही ईमान अफरोज ये दास्तानें हैं। और एक सरिया ज़ातुस सलासिल है जिसको सलासिल भी कहा गया है, ये भी देख लेते हैं कि ये मुता से वापसी के कुछ ही दिन बाद जमादुल उखरा सन 8 हिजरी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदना अम्र इब्न अल आस को भेजा, और इस मौके पर आपने उनको ये कहा था कि उम्मीद है कि तुम्हें फतह भी मिलेगी, अल्लाह तुम्हें सलामत रखेगा और तुम्हें माल गनीमत से भी नवाजेगा, तो मेरी ख्वाहिश है कि अल्लाह ताला तुम्हें माल अता फरमाए। तो मैंने अर्ज़ की कि अल्लाह के रसूल, मैं माल के लिए मुसलमान नहीं हुआ, मैं तो इस्लाम के शौक़ और ये एज़ाज़ पाने के लिए मुसलमान हुआ हूँ कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सोहबत का शर्फ़ हासिल हो। तो आपने फरमाया था अमर वो माल बहुत ही अच्छा है जो नेक आदमी के पास हो। और फिर 300 लोगों के साथ इनको भेजा, और वहाँ जाकर इन्होंने देखा कि लोग तो दुश्मन जो है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इन्होंने और कुमक मांग भेजी, और जो सेकंड टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमात 200 मुहाजिरीन की भेजी, उनमें अबू उबैदा बिन जर्रा को अमीर बनाया और अबू बकर और उमर रदिल्लाहु अन्हुमा भी मौजूद थे। और बहरहाल वहाँ जाकर फिर अम्र इब्न अल आस रदिल्लाहु अन्हु ने कहा कि असल अमीर तो मैं हूँ, और जो अबू उबैदा बिन जर्रा हैं वो एक बहुत ही आसान और एक बहुत ही ईजी गोइंग और नर्म इंसान थे, तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है आप ही अमीर हैं। बहरहाल इन्होंने अपनी जो स्ट्रेटजी थी उसको इख्तियार किया, और सख्त सर्दी थी और इन्होंने आग लगाने से मना किया फौजियों को, और इस बात पर भी उनको एतराज़ कुछ को बीच में हुआ क्योंकि ये भी एक नई सी बात थी। तो इन्होंने वापसी पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ की, तो आपने पूछा कि तुमने ऐसा क्यों किया, सख्त सर्दी थी, तो उन्होंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह मेरे साथियों की तादाद कम थी और मैंने आग जलाने पर इसलिए पाबंदी लगाई कि दुश्मन को कहीं हमारी किल्लत का अंदाज़ा ना हो जाए, और मैंने दुश्मन का पीछा करने के लिए ऐसे किया था। ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे आजकल ये जो ब्लैक आउट का जो एक कॉन्सेप्ट है, और इसी जो सरिया है इसमें ये हुआ था कि इनको रात को जनाबत लाहक हो गई अम्र इब्न लास को, और इन्होंने तयम्मुम करके नमाज पढ़ाई, और इनसे वजह पूछी जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो इन्होंने अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह मुझे इंतहाई ठंडी रात में इतलाम हुआ और मुझे खदशा था कि अगर मैंने गुस्ल किया तो मैं मर जाऊँगा, और मुझे अल्लाह ताला का ये फरमान याद आया, वला तख्तलू अनफुसकुम इन्नल्लाह काना बिकुम रहीमा, तो इसलिए मैंने तयम्मुम करके नमाज पढ़ा दी। और रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और आपने अमर को मजीद कुछ ना फरमाया, और ये आपका एक खामोश अप्रूवल जिसको हदीस तकरीरी कहते हैं ये था। और इससे ये भी पता चलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी सहाबा ने इज्तिहाद किया है, और इसकी और भी कई मिसालें मौजूद हैं। और इसी सरिया से वापसी पर अम्र इब्न लास को लगा कि मैं तो बहुत इम्पॉर्टेंट हूँ, मैं तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत पसंद हूँ,
अभी तो मैं मुसलमान हुआ हूँ और अभी आपने मुझे इतने अकाबिर सहाबा पर अमीर बनाकर भेज दिया है, तो मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर पूछा कि लोगों में से कौन आपको सबसे ज्यादा महबूब है, तो आपने फरमाया आयशा। सुभान अल्लाह, लोगों के दरमियान बैठे हुए आपने फरमाया आयशा। मैंने पूछा मर्दों में कौन, आपने फरमाया अबूहा, आयशा के वालिद, अबू बकर नहीं, आयशा के वालिद। मैंने पूछा फिर कौन, आपने फरमाया उमर बिन खत्ताब। और इस तरह आपने कई आदमियों के नाम लिए और फिर मैं चुप हो गया। मैंने कहा कहीं ऐसा ना हो कि मेरा नाम आए ही नहीं या मेरा नाम एंड में आए। और ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो बेहतरीन अखलाक हैं, ये उसमें आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी भी किसी को भी ऐसे ट्रीट नहीं किया कि उसको कोई कमतरी का एहसास हो। लेट मुसलमान होने वाले, और ये जो तीन है ये आखिरी है कि जिनको मुहाजिर गिना गया है, जो कि फिर फतेह मक्का से पहले ये जो एक जो ग्रुप है ऑफ पीपल जो आया है वो ये तीन लोग थे। अल्लाह ताला ने इनको मुहाजिर की सफ में शामिल करने का एजाज अता फरमाया। बारक अल्लाहु फीकुम, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।